अभी हमारा आ गया भाई चाय, तो इसको थोड़ी देर उबालते हैं और इस बार भाई चाय का साथ चीनी भी डाल देते हैं। यहाँ पे आ गया हमारा चीनी। तो भाई लोग हमारा चाय तो बन के रेडी हो चुका है, तो अभी चाय वगैरह पीते हैं और थोड़ी देर में भाई अंधेरा भी हो जाएगा, तो अभी चाय पीते हैं। तो भाई लोग अभी तो हमारा पानी गर्म हो चुका है, तो अभी हम लोग भाई
मैगी डाल देते हैं पानी में। मैगी और ये सॉरी मसाला इधर देना। ओ भाई साहब भाई आड़ने की आ जाएगा ना इसके अंदर? हाँ आ जाएगा। मसाला देखो यार कितना भाई मसाला यहाँ तो यहाँ पे पूरा मैगी हमारा भाई डालना हो चुका है। तो इसको भाई अच्छी तरीके से गरम होने देते हैं भाई। मसाला बहुत हो जाएगा। तो भाई यहाँ पे तो हमारा मसाला आ चुका है। तो इसको भाई अच्छी तरीके से मैरिनेट करते हैं, साथ में मिलाते हैं। थोड़ा पानी होता तो भाई अच्छा होता। दे देंगे थोड़ा, उबालेंगे ना तो थोड़ा पानी दे दो। पानी तो देना ही पड़ेगा भाई, पानी भी कम ही है भाई मेरे पास। आज भाई थोड़ा कम पानी लेके आए थे भाई, इसलिए भाई दिक्कत हो रहा है ज़्यादा। क्या पानी ख़त्म हो जाएगा तो भाई फिर से हमको जाना पड़ेगा। पूरा भर गया। हाँ जी जल जा रहा है इनके से। अच्छा अच्छा ओए
काट दो ऐसे ना, काट दो भाई, मेरा गैस टूट जाएगा यार। नहीं टूटेगा। तो भाई यहाँ पे हमारा मैगी बन रहा है, बन जाए तो उसके बाद आप लोग को दिखाएंगे। आज यूनिक तरीके से हम लोग मैगी बनाया है। क्या चिकन वगैरह दिया है, इसके अंदर चिकन वगैरह भी है। तो टेस्ट कैसा है खा के बताएंगे। भाई इसमें नहीं आएगा। नहीं आएगा, और एक बार तुम लगाओ। हाँ तो लगाओ ना। हेलो सच में लगाओ इसको। अबे यार चिकन वगैरह तो भाई हमारा अभी पूरा मैगी बन के रेडी हो चुका है, सॉरी ईपी बन के रेडी हो चुका है। तो भाई रात भी देख सकते हो ये बहुत हो चुका है, अभी रात की करीब 8 के करीब बज चुका है। और भाई साहब भाई आज पूरा भाई न्यू लोकेशन पे है, तो इसके बारे में हम लोग कुछ जानते नहीं है क्या। हाँ। आज यहाँ पे तो खाना वगैरह करते हैं।